कुत्ते और बिल्ली की कहानी। एक गांव में एक कुत्ता और एक बिल्ली रहते थे। कुत्ते का नाम कुट्टी था और बिल्ली का नाम बिल्लो था। कुट्टी बहुत ही सीधा सादा और प्यारा था, जबकि बिल्लो बहुत शरारती थी। कुट्टी रोज बिल्लो के साथ खेलने जाता, लेकिन बिल्लो उसे हमेशा परेशान करती थी। फिर भी कुट्टी ने उसका साथ कभी नहीं छोड़ा। एक दिन बिल्लो बहुत बीमार हो गई। उसे तेज बुखार था। वह बहुत कमजोर हो गई। जब कुट्टी को यह पता चला तो उसने उसकी मदद करने का फैसला किया। कुट्टी उसके लिए रोज उसकी पसंदीदा मछली लेकर आता था। यह देखकर बिल्लो को बहुत बुरा लगा, क्योंकि वह कुट्टी को हमेशा तंग करती थी। कुट्टी की देखभाल से बिल्लो जल्द ही ठीक हो गई। इस घटना के बाद उनकी दोस्ती में बहुत बदलाव आया। बिल्लो ने कुट्टी से माफी मांगी और वे दोनों अच्छे दोस्त बन गए। अब वे दोनों एक साथ खेलते हैं और खाना खाते हैं। उन्होंने सीखा कि सच्ची दोस्ती एक दूसरे की मदद करने और समझने में होती है। उनकी दोस्ती की कहानी गांव वालों के लिए एक अच्छा सबक बन गई।